आज हमारी बाइक को बहुत दिनों के बाद वॉश करानी पड़ी। आज हमारी बाइक को लेकर हम निकल जाते हैं हमारे मोटू दोस्त के साथ पाठशाला शहर की ओर नहीं, पाठशाला बाजार की ओर। और हमारी लोकेशन पर पहुंचकर और हमारी बाइक बहुत दिनों से गंदी हो रही थी और हमारी बाइक को आज वॉश कराना था। एक बार मैंने वीडियो बनाना छोड़ दिया था, अब वापिस आया तो कुछ करके ही जाऊंगा। आज के बाद हमारे ड्रीम को पूरा करके ही छोड़ूंगा। आज से तैयार हो जाओ हमारे मिनी ब्लॉग को देखने के लिए। रोज बाइक को वॉश कराने के बाद हम निकल जाते हैं पाठशाला बाजार से। कुछ देर के बाद हम पेट्रोल पंप पर पहुंच जाते हैं। पेट्रोल पंप पर डीजल लेकर हम निकल जाते हैं हमारे घर की ओर। हमारा ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो जरूर करना।